हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V30 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कॉल पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं जाती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन का ये फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे नीचे आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको स्टोरेज एंड कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है, माइक्रोफोन होता है छोटा सा, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण आवाज नहीं जाती है। ध्यान रखना है, माइक्रोफोन को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो माइक्रोफोन के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। ठीक है, नीचे आपको सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना।